नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम कंप्यूटर के अंदर से ज़ोर से आने वाली आवाज़ों के बारे में बात करने जा रहे हैं। हो सकता है आपके कंप्यूटर में यह आवाज़ें अभी ना आ रही हों, लेकिन ये आगे चलकर ज़रूर आएंगी। इसलिए आपका वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है, ताकि समय आने पर आप अपने कंप्यूटर का अच्छे से ख्याल रख सकें। तो पहला टॉपिक है, अगर आपके कंप्यूटर से ज़ोर से क्लिक करने या पीसने की आवाज़ आ रही है तो यह लगभग तय है कि आपका कंप्यूटर किसी हार्डवेयर समस्या से जूझ रहा है, जिसके लिए कई कारण जिम्मेदार हो सकते हैं। जिसमें पहला है, चलते चलते समय के साथ कंप्यूटर केस के अंदर बहुत ज़्यादा धूल इकट्ठी हो जाती है, जिसके कारण यह आवाज़ें आ सकती हैं। जिसका सलूशन यह है कि हमें कंप्यूटर केस को अर्थात CPU को घर के बाहर ले जाकर आंगन में ब्लोअर से हवा मारनी चाहिए, ताकि सारी धूल कंप्यूटर के बाहर जा सके। घर के अंदर इसलिए नहीं मारनी है क्योंकि सारी धूल आपके घर के अंदर ही भर जाएगी। दूसरा कारण यह है कि हो सकता है कि आवाज़ें आपके कूलिंग फ़ैन, SMPS फ़ैन या ग्राफिक्स कार्ड फ़ैन से आ रही हों। इसका सलूशन यह है कि अगर आवाज़ों का कारण यही है तो फैंस को बदलने का वक्त आ गया है। कूलिंग फ़ैन और SMPS फ़ैन सस्ते आ सकते हैं, लेकिन ग्राफिक्स कार्ड फ़ैन महंगा पड़ सकता है। अब आते हैं तीसरे कारण की ओर। तीसरा कारण यह हो सकता है कि आवाज़ आपकी हार्ड डिस्क से आ रही हो, जिसका साफ मतलब है कि हार्ड डिस्क का अंत समय अब नज़दीक आ गया है और हमें किसी दूसरी हार्ड डिस्क में अपने डाटा का बैकअप ले लेना चाहिए तथा इसके बाद हार्ड डिस्क बदल देना चाहिए। आज की वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें।